देखिए दुनिया भर की खबरें आज के समाचार के साथ। इंसानों के करीबी रहने वाले गौरैया पक्षी की प्रजाति अब धीरे धीरे लुप्त होने की कगार पर पहुंच चुकी है। जी हां, हम बात कर रहे हैं इंसानों के बीच रहने वाले गौरैया पक्षी की। जो गौरैया सुबह 4 बजे से ही इंसानों को सुबह होने का एहसास दिलाती है, जिसकी चिलचिल आहट से मालूम हो जाता है कि सुबह हो गई है। ये पक्षी हमेशा इंसानों के बीच में ही पली बड़ी हुई है, जो कि हर वक्त इंसानों के बीच ही अपना जीवन व्यतीत करती है। जो पक्षी कई वर्षों पहले भारी संख्या में दिखाई देते थे, लेकिन अब स्थानीय ग्रामीण इलाकों में बहुत कम नजर आ रही हैं। उत्तराखंड से नवीन सिंह की रिपोर्ट। पहले काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर गौरैया पक्षी देखने के लिए मिलती थी, लेकिन अब वो धीरे धीरे विलुप्त हो रहे हैं। आखिर इसका क्या कारण है? हम देखते थे कि जब ठंडों का मौसम बढ़ता था, दिसंबर जनवरी की बात करें तो इसमें काफ़ी मात्रा में हमको गौरैया पक्षी देखने के लिए मिलती थी, लेकिन अब वो धीरे धीरे विलुप्त हो रहे हैं। गढ़वाल के गांवों में गिंदड़ा पक्षियों की संख्या बहुत होती थी। इस पक्षी को गौरैया भी बोलते हैं। अब यह पक्षी गांव खेत खलिहानों से विलुप्त हो गया, बहुत कम मात्रा में है ये अब। तो मैं सरकार से इस गिंदड़ा गौरैया पक्षी की संरक्षण की गुजारिश करता हूँ। हमारे यहाँ घिनौना रहते थे, जिसको गौरैया पक्षी कह देते। तो हमारे पूर्वज क्या किया करते थे, जब मकानों को बनाया करते थे तो उसके लिए अपने खोली हो गए या मकान के आसपास जहाँ दरवाजे होते थे उसके ऊपर जो कि उसके घोंसला बनाए गए। इस तरीके से वो घिनौना का जो कि संरक्षण हुआ था। लेकिन जिस तरीके से परिवर्तन आ रहा है, मनुष्य जो है कि लैंटर वाले मकान बना रहे हैं और अपने बिल्कुल पैकिंग कर दे रहा, और उन जो घिनौना हमारे पूर्वजों के साथ जो है कि हमारा एक अंग बन के रहा करता था, आज वो धीरे धीरे विलुप्त के कगार पर है। निश्चित तरीके से इस ओर ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर गौरैया पक्षी को बचाने के लिए प्रयास नहीं किया गया तो वो दिन दूर नहीं होगा कि जिस दिन ये प्राणी विलुप्त हो जाएगी। जो हमारे सहयोगी के रूप में रहता था, हमारे पूर्वज जो है कि उनको अपने घरों में जो है कि घोंसला बनाने के लिए जगह बनाया करते थे। सुबह उठते थे तो उनको दाना दूना डाला करते थे, और वो चिड़िया भी जो कि सुबह जैसे ही 4 बज जाते थे तो वो जो कि हमारे घर वालों को उठाने का प्रयास भी करते, यानी कि एक तरीके से हमारे लिए घड़ी का जो प्रयोग किया करते। तो निश्चित तरीके से उसको बचाना ज़रूरी है। आज धीरे धीरे उसका विलुप्तीकरण हो रहा है, वो विलुप्त की कगार पर है। अगर इस पर ध्यान नहीं दिया गया तो वो दिन दूर नहीं होगा जो गौरैया हमारे पहाड़ों, हमारे घर आंगन की शोभा बढ़ाया करती थी, वो किताबों के पन्नों में सिमट के रह जाए। तो निश्चित तरीके से सरकारों को इस पर ध्यान देना चाहिए, प्रयास करना चाहिए गौरैया बचाने के लिए। और घरों पर जो है कि जो हमारे घर गांव के लोग हैं वो तो निश्चित तरीके से आज भी अपने जब मकान बनाते हैं, लेंटर वाला ना बना करके पटाल वाला बनाते हैं, तो वहाँ जो है कि उनके रहने के लिए घरों का बनाया करते हैं। और जो शहरीकरण है, शहरों में तो लेंटर वाला बना दे रहे हैं, तो उससे जो है कि वो बिल्कुल उसका जो कि रहने का जो है आश्रय नहीं मिल पा रहा, जिस कारण से वो विलुप्त के कगार। तो निश्चित तरीके से इस पर प्रयास करना चाहिए। हम अगर लेंटर वाले मकान बना भी रहे हैं तो हमारे पूर्वजों की एक धरोहर समझो वो घिनौना का, जिसको हम गौरैया कहते हैं, उसको बचाकर हमारे आने वाली पीढ़ी के लिए संरक्षित करके रखना चाहिए। इन्हीं शब्दों के साथ आपका पर्यावरणविद वृक्ष मित्र डॉक्टर तुल्य